बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू सिद्रा रिजवान फूड्स। आज हम आपको सिखाएंगे फ्रिज में से गोश्त को कैसे बआसानी तरीके से निकाल सकते हैं। ये देखें, एक हथौड़ी ली है मैंने हैमर, उससे थोड़ा थोड़ा ठोकर लगाकर गोश्त पे लगानी है। ध्यान रखिएगा फ्रिज पे ना लग पाए। ऐसे करके देखें, बहुत जल्दी बहुत आसानी तरीके से हम गोश्त को निकाल सकते हैं। थैंक यू।